कैमरे में कैद कुछ ऐसी वीडियो जिसे देखने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर एक बड़ा सा ट्रक जा रहा था और तभी एक ट्रेन आकर ट्रक का खच्चे उड़ाकर चली गई। जरा सोचिए उस ट्रक ड्राइवर का क्या हाल हुआ होगा। और ये देखिए, ये है हमारे हैवी ड्राइवर जो अपना गाड़ी सीधा रेलवे ट्रैक पर आकर लगाते हैं। और यहाँ पर ट्रेन आने ही वाली थी, लेकिन सभी को जल्दी है। तभी उधर से आकर इस बाइक वाला अपना कंट्रोल खो देता है और फिर क्या, बाइक के ऊपर खच्चे उड़ जाते हैं।